अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमारे सफ़र के 5वें दिन का आगाज़ हो चुका है। जैसा कि मैंने आपको कल भी बताया था कि हम अड़ंगकेल से तकरीबन 3 बजे के करीब निकले हैं, 3 साढ़े 3 बजे के करीब। तो तकरीबन रात को 10 बजे हम यहाँ पे पहुँचे हैं मुज़फ़्फ़राबाद में। रात मुज़फ़्फ़राबाद हमने स्टे किया है। इस वक्त मैं मुज़फ़्फ़राबाद के होटल में बैठा हूँ, द होटल किंगडम में। तो इतना टाइम हमें इसलिए लग गया कि रास्ता बड़ा पथरीला है और बहुत ही खस्ता हालत है रास्ते की, और सिंगल ट्रैक है, जिस वजह से बंदा काफ़ी मुश्किलात का शिकार होता है। तो रात हम काफ़ी लेट पहुंचे थे, खाना भी काफ़ी लेट खाया, इस वजह से मैंने कोई वीडियो भी नहीं बनाई, दोस्तों से रिव्यू भी नहीं लिया। अभी हम यहाँ से निकलने लगे हैं होटल से। तो यहाँ से हम सीधे जाएंगे या यूबिया जाने का इरादा है या फिर वापस फैसलाबाद जाने का इरादा है। तो देखते हैं फिर हम किस जगह पर जाते हैं, या यूबिया जाते हैं या फैसलाबाद जाते हैं। जो भी हुआ आपको पता चल ही जाएगा। मुज़फ़्फ़राबाद से नाश्ता करके हम निकले तो जा पहुँचे कश्मीर आबशार पे। कश्मीर आबशार के हुस्न से लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए आपको लिफ्ट में बैठकर दरिया अबूर करना पड़ता है। ये बहुत खूबसूरत वाटरफॉल है। यहाँ आप अगर चाहें तो कश्ती की सवारी भी आप कर सकते हैं, और अगर आबशार के पानी से नहाना चाहें तो ये भी आपकी अपनी मर्ज़ी है। हमने तो दोनों चीज़ें एंजॉय की। लगी है वासिफ साहब, कैसा लग रहा है? डर तो नहीं लग रहा? नहीं भाई आपको? नहीं तो फटिया क्यों? आमिर भाई आपको? बिल्कुल भी नहीं। लो जी वसीम भाई, कैसा लग रहा है? बहुत मजा आने वाला है। रेहान भाई आपको? कोई मरने के चांस? यस। Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. कश्मीर आबशार पर काफ़ी वक्त गुजारने के बाद हम निकले तो ब्लॉक रोड ने हमारा इस्तकबाल किया। और यूं हमारे यूबिया जाने के प्लान पर ब्लॉक रोड से होता हुआ कश्मीर आबशार का पानी फिर गया, और हमने यूबिया जाने का प्लान तर्क किया और यूबिया की बजाय सीधा मुनाल रेस्टोरेंट जा पहुँचे। I've got these things that I can't let go. Watch me turn this
वहाँ हमने खाना खाया और मुकम्मल इस्लामाबाद के कुछ देर दर्शन किए और फिर अपने अपने घरों की तरफ रवाना हो गए। यूँ हमारे खूबसूरत और यादगार सफ़र का इख्तिताम हुआ। कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा कि आपको हमारी ये सीरीज़ कैसी लगी।